الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا ابن زبيهين أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم معزز عزیز دوستوں اور بزرگوں اللہ رب العزت کا بہت ہی بڑا احسان اور کرم اور فضل اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا یہ اس امت کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے اور اس امت کے لیے ایک بہت بڑا احسان ہے اللہ تعالی نے ہم تمام کو اتنے اعلیٰ اور اتنی عظمت والے نبی اللہ نے ہمیں عطا فرمایا اگر اللہ تعالی ہم تمام کو قیامت تک کی زندگی دے اور اس زندگی میں ہم کسی درخت کے پاس بیٹھ کر اور ساری زندگی درود پڑھتے ہوئے قیامت کی صبح آ جائے اور پوری زندگی حضور کی نعت پڑھتے رہے آپ پر درود پڑھتے رہے تو قیامت تک جتنا بھی ہم نے پڑھا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کے دھول کا بھی حق ادا نہیں ہو سکتا اللہ تبارک و تعالی نے ایسا مقام اور ایسے نبی ہمیں نصیب فرمائے جن کی تعریف اللہ تعالی نے اپنے تمام آسمانی کتابیں جو اللہ نے اتاری ہیں نبیوں پر سارے نبیوں کے کتابوں میں اللہ نے بیان فرمائی ایک بات آپ کو میں عرض کرتا چلوں تورات بدلی زبور بدلا جو قرآن جو اللہ تبارک و تعالی نے جو نازل کیا ہے اس کی حفاظت اللہ نے اپنے ذمہ لی ہے اور یہ قیامت تک محفوظ کتاب ہے مگر اللہ تعالی نے جتنی کتابیں نبیوں پر اتاری حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ نے زبور اتارا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ نے تورات اتارا حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام پر اللہ نے انجیل اتارا تمام کتابوں میں لوگوں نے رد و بدل کیا کچھ چیز انہوں نے اپنی داخل کی کوئی چیز انہوں نے نئی چیز اس کتاب کے اندر پیش کی مگر آج تک بھی ان لوگوں کی کوشش ہے اس کتاب میں جو اللہ نے نبیوں پر اتاری تھی جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اللہ نے بیان کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صفات ہیں اللہ تعالیٰ نے وہ صفات کو ان کتابوں میں بیان کیا آپ کے ذکر کو آپ کے اخلاق کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی کے پہلو ہیں جس میں اللہ نے ان کتابوں میں بیان کیا ہر چیز بدلی مگر حضور کی سیرت کو نہیں بدل سکے آج بھی اگر تورات اٹھائی جائے آج بھی اگر انجیل اٹھائی جائے آج بھی اگر زبور اٹھائی جائے اور جتنے وہ کتابیں ہیں ان کتابوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان اللہ نے بیان کی ہے اس شان کو کوئی رد و بدل نہیں کر سکا کیونکہ ان کے پاس کوئی حروف نہیں ملے کوئی بدلنے کے لیے ان کے پاس کوئی الفاظ نہیں تھے تو میں آپ حضرات کے سامنے سیرت کے اس جلسے کے پہلو سے ایک پیغام دینا چاہ رہا ہوں
ताकि इतना बड़ा मजमा आया हुआ है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को सुनने के लिए, आपके मुकाम को सुनने के लिए। इसीलिए किसी शायर ने बड़ा अजीब बात कही है, बादस खुदा बुज़ुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर दुनिया में अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम इतना है, ये हदीस से आपको मैं समझा दूँ ताकि आप हजरात के अंदर शौक पैदा हो, ताकि मैं एक अल्लाह वाले गुजरे हैं जिनको अल्लामा इकबाल साहब रहमतुल्लाही ताला अलैह कहा जाता है, उनकी एक नसीहत है और वह एक नसीहत आपको मैं बयान करूँगा और इस सीरत के जलसे से आप वो पहलू लेकर अपने घरों को लौटें। यही एक चीज़ समझाने के लिए मैं आपको ज़रा हुजूर पाक सल्लम की शान बयान करना चाहता हूँ, ताकि आप ये बातें अपने घरों की औरतों को भी सुनाएं और ये बातें अपने घरों के बच्चों को भी सुनाएं और अपने पड़ोसों पड़ोस में रहने वालों को भी सुनाएं। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को इतना बुलंद किया है कि मैंने एक आयत पढ़ी है जिसमें अल्लाह कुरान में बयान फरमा रहा है, सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर बुलाया। ये एक बड़ा मोजिज़ा है। अल्लाह ने बैतुल्लाह से बैतुल मुकद्दस की तरफ, फिर बैतुल मुकद्दस से आसमानी दुनिया की तरफ। जब बैतुल मुकद्दस पर पहुँचे तो तमाम नबी मौजूद, आदम अला नबीना अलैहि सलाम से लेकर हज़रत ईसा अला नबीना अलैहि सलाम, सारे नबी मौजूद हैं। और वक्त नमाज, नमाज का वक्त सामने आया तो हज़रत जिब्राइल से आदम अलैहिस्सलाम ने यह कहा कि नमाज का वक्त है, इमाम कौन बने? नबी मौजूद हैं, सारे अंबिया, और हर नबी ये सोच रहे हैं कि शायद जो है मैं सबका अब्बा हूँ। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने रसूल बनाया, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने किताब भी दी, अल्लाह ने नबी भी बनाया और अल्लाह ने आपसे कलाम भी किया। तो हज़रत मूसा भी सरे फहरिस्त हैं कि इमामत मेरे लिए, हज़रत इब्राहिम सरे फहरिस्त इमामत मेरे लिए, आदम अलैहिस्सलाम सोच रहे हैं कि सबका अब्बा मैं हूँ, नमाज मैं पढ़ाऊँ। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया कि नमाज कौन पढ़ाए, तो फरिश्ते ने अजान दी, जिस अजान को एक सहाबी ने ख्वाब में देखा था, हुजूर से तस्किरा किया, अल्लाह के नबी मैंने ये कलिमात फरिश्ते को कहते हुए सुना, तो हुजूर ने फरमाया यही कलिमात मैंने मस्जिद अक्सा में सुना था। जी तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने खड़े हैं, बुराक बांधे हजरत जिब्राइल सामने आए और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जिहत सित्ता पर नज़र दौड़ाई, यानी मशरिक से मगरिब, शिमाल से जुनूब, आसमान और ज़मीन के तह पर उन्होंने नज़र दौड़ाई और दौड़ाकर तमाम नबियों के सामने ये ऐलान फरमाया कि नबी जी आप आगे बढ़िए, नमाज पढ़ाइए, कायनात में आपसे कोई अफजल नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने इतना बड़ा मुकाम और इतनी बड़ी शान, इतनी बड़ी अजमत तमाम नबियों के सामने अल्लाह ने बयान फरमाई और अल्लाह ताला ने तमाम नबियों का इमाम बनाया। इसलिए जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई, आपसे आपकी मुलाकात हुई और आप जब अपने रब से मुलाकात कर गए तो अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर बैठकर एक नसीहत फरमाई थी। वो नसीहत ये थी कि सुनो मेरे सारे सहाबा, इस नबी का कोई जनाजे का इमाम नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको इमामुल अंबिया बनाया था। अल्लाह के नबी ने फरमाया जमात नहीं होगी, आएंगे लोग नमाज पढ़ के जाएंगे, मगर मेरे जनाजे का कोई इमाम नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके मकाम को, चलिए मैं आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, इसलिए मैं ये आप हजरात के सामने अर्ज कर रहा हूँ कि इतने बड़े नबी मिले मगर जैसे हक अदा होना ऐसे अदा नहीं हुआ।
जैसे हमारी जिंदगी सुन्नत वाली हो ना, वो जिंदगी हमारी सुन्नत वाली नहीं हुई। जितनी हमारे अंदर मोहब्बत होनी, देखिए एक बात अच्छी तरीके से याद रख लीजिए कि जो भी दुनिया में ईमान पर आया है, फितरत इस्लाम पर पैदा हुआ और इस्लाम पर वो बाकी है, चाहे वो जिस हाल में भी हो, उसके दिल के हर किनारे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत रची है, बसी है। कोई बंदा दुनिया में ऐसा नहीं है कि जो कहता हो कि मुझे हुजूर से मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत तो है, मगर मैं आपसे ये बात अर्ज करना चाह रहा हूं कि एक है दावा, एक है दलील, एक है रसम और एक है हकीकत। इसीलिए आपको छोटी बात बयान करता हूं, जरा गौर से सुने ताकि अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। एक अल्लाह वालों ने बड़ी अजीब बात बयान फरमाई है कि कह रहे थे कि आदमी मुस्तहब अमल को अजमत से करता है। मुस्तहब उसे कहते हैं, आपने नफिल दो रकात नमाज पढ़ी, आपने माशाल्लाह आपने जोहर की नमाज सुन्नत अदा की, फिर आपने दो रकात नफिल पढ़ी, तो जैसे आपने दो रकात नफिल नमाज पढ़ी और पढ़ने के बाद आप लौट गए, क्योंकि आपके दिल में उस अमल का शौक था, मोहब्बत थी, आपने दो रकात नमाज पढ़ी, तो कहते हैं ये पढ़ने पर सवाब, नहीं पढ़ो तो कोई गुनाह नहीं, पढ़ो तो सवाब, ना पढ़ो तो कोई गुनाह नहीं। अगर आपने उस अमल को मुस्तहब समझ कर किया, अल्लाह ताला उसकी बरकत से आपको सुन्नतों की तौफीक देते हैं। अच्छा, उसके बाद का मैं आपको जुमला बयान कर रहा हूँ, जो आदमी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 24 घंटे की ज़िंदगी, इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन से लेकर आपकी वफात तक जो आपकी ज़िंदगी है, हर ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने महफूज रखा, आपके बचपन को महफूज रखा, आपकी जवानी को महफूज रखा, आपकी नबूवत को महफूज रखा, आपके घर की जिंदगी, आपके बाहर की जिंदगी, आपके अपनों के साथ, आप गैरों के साथ, हर एक एक चीज को, हत्ता के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बकरियां हैं, उन बकरियों के जो नाम हैं, अल्लाह ताला ने उन नामों को भी महफूज किया। हुजूर पाक सल्लम के जो ऊंट हैं, अल्लाह ने उन ऊंटों के नामों को भी महफूज किया। हत्ता के अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस को जब दुनिया में भेजना चाहा, ऐसे पाक बनाकर दुनिया में भेजना चाहा, ऐसा पाक बनाकर अल्लाह ने दुनिया में भेजा, खुद हजरते हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी मां आमिना से लेकर हजरते हाजिरा तक किसी औरत ने गुनाह नहीं किया। और अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खानदान है, जो आपका नसब है, आपका जो शजरा है, हजरत इब्राहिम से लेकर हजरत इस्माइल, हजरत इस्माइल से लेकर वल्दे इस्माइल, वल्दे इस्माइल से लेकर कनाना, कनाना से लेकर बनू हाशिम, बनू हाशिम से कुरैश, कुरैश से अब्दुल मुतल्लिब, अब्दुल मुतल्लिब से अब्दुल्ला, अब्दुल्ला से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मुफस्सरीन ने एक किताब में ये लिखा हुआ है कि जो बनू कनाना के जो वल्दे इस्माइल से ये कबीला बनू कनाना आया, वो बनू कनाना में कोई मर्द बेहया नहीं था। ऐसे शान वाले नबी अल्लाह ने हमें अता फरमाए, ऐसा मुकाम। हजरत आमीना फरमाती हैं, हुजूर जब मेरे बतन में आए, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बतन में आए, तो जिस दरख्त से मैं गुजरती और जिस पहाड़ से मैं गुजरती, जिस कंकरियों से मैं गुजरती या जिस जगह से मैं गुजरती, वहां से आवाज आती, अबशिर आमीना, अबशिर आमीना, आमीना खुशखबरी हो, जो बतन में बच्चा है उसका नाम आसमानों में अहमद होगा, ज़मीन में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। इतनी शान, इतना मुकाम। मैं आपको एक और बात अर्ज करता चलूं, मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि एक है सुन्नत की अजमत, एक है सुन्नत से मोहब्बत, एक है सुन्नत का शौक। ये सुन्नत का शौक, सुन्नत की मोहब्बत, सुन्नत की अजमत उस वक्त हमारे दिलों के अंदर पैदा होगी जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की अजमत हमारे दिल के अंदर हो, वो हमारे मॉडल बने, हमारे लिए नमूना बने। क्योंकि कुरान बयान कर रहा है कि अगर तुम्हारे लिए दुनिया में कोई नमूना है तो वो सिर्फ एक है, वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत हाजिरा फरमाती हैं,
हजरत हाजिरा फरमाती हैं, ये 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 बांटना थोड़ी देर छोड़ दो, ये आप बाद में बांटो, बस थोड़ी देर है, वक्त बिल्कुल कम दिया गया है, मैं आपको इस मुबारक जलसे के जरिए से आप कुछ कुछ पैगाम देना चाह रहा हूं। नहीं नहीं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, दो बातें बयान करूंगा आप सुनते चले। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, हर किताब में अल्लाह ने पैदाइश की जगह मक्का, आपकी हिजरत की जगह मदीने मुनव्वरा, अल्लाह ने हर किताब में बयान किया कि नबी की हिजरत की जगह कौन सी और आपकी विलादत की जगह कौन सी। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का भेजना है तो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को बुलाया इराक से, एक रिवायत इराक की है, एक रिवायत जो है फलस्तीन की है, एक रिवायत बाबुल शहर की, तीन रिवायतें हैं, वहाँ से निकाल कर हजरत इब्राहिम अलैहि सलातु वसलाम को भेजा, साथ में हजरत हाजिरा, छोटे से बच्चे हजरत इस्माईल अलैहि सलाम, आप जाइए, और भेजा ऐसे मुकाम पर जहाँ आज मक्का है, जिसको कुरान कह रहा है गैरा ज़ी ज़रइन, जहाँ देखो पहाड़ ही पहाड़, इधर जबले काबा, इधर जबले अबी कुबैस, इधर सफा है, इधर मरवा है, सिर्फ पहाड़ों से घिरा हुआ, काबेतुल्ला की कोई शक्ल नहीं, सिर्फ मिट्टी पड़ी हुई है, और ले जाकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बिठाकर निकल गए। अल्लाह ने फरमाया बात नहीं करना, छोड़ के आ जाना, और छोड़ के आ गए हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलाम। हजरत हाजिरा, मुख्तसर सुना रहा हूं, वक्त बहुत कम है, मुख्तसर सुना रहा हूं, हजरत हाजिरा गोद में लेकर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बैठी हुई है, और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब रात हुई, अंधेरा हुआ, तो कहते हैं कि बिगियाड़, जानवरों की आवाजें आने लगी, और कहते हैं पूरा पहाड़, कोई इंसान नहीं, सिर्फ पहाड़ ही पहाड़, और की करके कुछ दरख्त वगैरह, तो कहते हैं कि जानवरों की आवाज आने लगी, तो हजरत हाजिरा ने एक लकड़ी उठाई, चारों तरफ इशारा किया, जानते हो मैं इब्राहिम की बीवी हूं, इस्माईल की अम्मा हूं, और मैं अल्लाह के हुक्म से रुकी हूं, कोई मुझे यहां ना रोक, मुझे कोई मुझे यहां तकलीफ ना दे। ये ऐलान हजरत हाजिरा ने भी नहीं बल्कि उनकी जबान में उन जानवरों से कहा। अल्लाह ने वो जानवरों को जबान दी तो वो जानवर अपनी जबान हाल से कहने लगे, अम्मा सुनो, हम तकलीफ देने नहीं आए हैं बल्कि आपकी हिफाजत के लिए आए हैं, क्योंकि आपके बच्चे में एक जो आपके गोद में बच्चा है हजरत इस्माईल अलैहि सलाम, उनके नस्ल से एक बच्चा आने वाला है जिनका नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शान अल्लाह के नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अभी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जमाना कहाँ, हुजूर का जमाना कहाँ, अल्लाहु अकबर। अच्छा मैं आपको एक और पहलू सुनाता चलूं, और पहलू सुनाता चलूं, जैसे हमारे हजरत ने यूं कहा था ना, एक लफ्ज पर 10 दिन लग जाएंगे, मैं कहूंगा हुजूर की अगर एक सीरत को भी अगर बयान कर लो, कयामत की सुबह आ जाएगी, सीरत खत्म नहीं होगी, कयामत की सुबह तक सारी दुनिया के उलमा मेंबरों पर बैठकर अगर बयान करने पर आ जाए हुजूर के कौन से पहलू पर, कौन से पहलू पर अगर आदमी बात करे, अल्लाहु अकबर। ऐसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमजम को अल्लाह ने निकाला, जरा गौर से सुने, मैं नुक्ता बयान कर रहा हूं आपको ताकि आपके अंदर अजमत पैदा हो, ताकि एक फख्र महसूस हो। आज उम्मत को सुन्नत रखने पर फख्र नहीं है, हुजूर की जिंदगी अपनाने पर आदमी को शर्मिंदगी महसूस होती है। हमारे मौलाना याकूब साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाया करते थे, जिस दिन तुम सुन्नतों को हल्का समझोगे अल्लाह ईमान निकाल लेगा, जिस दिन तुम सुन्नतों में शर्मिंदगी महसूस करोगे अल्लाह तुम्हें जलील बनाएगा। आदमी को खुशी होनी चाहिए कि आज मेरा अमल 24 घंटे का मैंने कैसे किया, क्या आखा के तरीके से मैंने अपनी 24 घंटे जगाए, मेरी रात कैसी गुजरी, मेरा दिन कैसे गुजरा, मेरा सोना कैसा, मेरा उठना कैसा, मेरा बैठना कैसा, मेरा चलना कैसा, मेरी गुफ्तगू कैसी। मैं आपको सुनाना चाह रहा हूं, जमजम जिसके पैरों पैरों से जमजम निकला,
इसलिए मैं तमाम से जितने भी हुज्जाज इकराम जाते हैं और जितने भी उम्रे वगैरह को जाते हैं, मैं उनके सामने यही अर्ज करता हूँ, जब वो आकर आपको जमजम पेश कर रहे हैं तो आप हजरात जमजम को लो और क़िबले की तरफ रुख हो जाओ, चेहरे अपने सर से टोपी निकाल लो, जो मांगना अल्लाह से मांगो और उसे जो पिया करो, अल्लाह ताला उसमें शिफा भी रखा है, अल्लाह ने रोज़ी भी रखा है और अल्लाह ताला ने कबूलियत दुआ भी रखा है। मगर मैं एक बात अर्ज करता चलता हूँ कि जब आप उस जमजम को अपने होठ पे लगाओ तो इस नियत से होठ पर लगा कर पियो कि ये वो पानी मैं पी रहा हूं जिस पानी को हुजूर के दिल को धोया गया था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और कहते हैं जमजम निकला और ये जमजम खयामत तक, ये बात समझाने के लिए खयामत तक आने वाले लोगों के लिए सुनो, जैसे जमजम की, जमजम खयामत तक, जमजम खयामत तक कभी सूखेगा नहीं, कभी सूखेगा नहीं। मेरे नबी की नबूवत भी खयामत तक, अल्लाह हू अकबर। इतनी बड़ी शान, इतना बड़ा मुकाम, इतनी बड़ी अजमत, अल्लाह हू अकबर। मैं आपको क्या बताता चलूं, हजरत आमीना फरमाती हैं, जरा गौर से सुने, हजरत आमीना फरमाती हैं कि जब मैं जब कुएं से पानी, उस वक्त ज़माना ऐसा था कि सारी औरतें जो है जमा हो जाती, कुएं पर जाती, पानी लेकर घरों पर वापस लौटती। हजरत आमीना फरमाती हैं कि मैं भी कुएं में जाती तो हुजूर मेरे बतन मुबारक में थे, मैं भी जमजम लेने जाया करती थी तो औरतें रस्सी से और पानी, जो एक चमड़े का मशकीज़ा होता है अरब जिससे पानी निकालते हैं, उस चमड़े के मशकीज़े से पानी निकाला करते थे। तो हजरत आमीना कहती हैं कि मैं भी जाती तो जब मैं रस्सी डालती तो जमजम खुद ऊपर आ जाता। मैं आपको ये बात समझा दूं, पानी हुजूर को पहचानता है, उम्मत होकर हम नहीं पहचाने। बस यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, ये सीरत के पहलू से यही बातें मैं आपके सामने अर्ज करना चाह रहा हूं। ये कुआं है मस्जिद कुबा के पास, मस्जिद कुबा, अल्लाह ताला आप तमाम को मदीने की हाजिरी नसीब फरमाए, आज की इस मजलिस की बरकत से अल्लाह ताला आप तमाम को हज नसीब फरमाए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर पहुँच कर दरूद व सलाम का नजराना पेश करने की अल्लाह सआदत नसीब फरमाए, उससे आगे अगर मैं बोलूँ तो अल्लाह वहाँ की मौत अल्लाह नसीब फरमाए। जी मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ मेरे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, एक कुआँ है मस्जिद कुबा, अब तो वहाँ पर उन्होंने एक सारा जो कुआं था उस ज़माने का उसे निकाल कर वहाँ पर फर्श बिछा दिया गया, नज़र नहीं आता। अगर कोई आदमी जाकर देखना चाहते हैं तो फर्श उठाते हैं तो वो कुआं नज़र आता है, वो खुबा के पास था। कभी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा से निकलकर उस खुबा मस्जिद के पास आया करते थे, हालांकि वो पहली मस्जिद जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला पत्थर रखा था वहाँ पर, इसलिए वहाँ पर हदीस में भी एक तख्ती लिखी हुई है कि अगर यहाँ पर कोई दो रकात नमाज पढ़े उसने उम्रा किया, अल्लाह उसे उम्रे का सवाब अता फरमाते हैं, इतना बड़ा सवाब वहाँ की दो रकात नमाज का। तो वहाँ पर कुआं है, उस कुएं में जो है ना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जाया करते थे तो हर आदमी कुएं पर जाता है तो पीठ को जो है ना कुएं के अंदर का हिस्से पे करते हैं, पैर बाहर डालते हैं, मगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप उस कुएं पर जाते ना तो उस कुएं में अपने दोनों पैर डाल देते, हालांकि पानी नीचे होता मगर उबलते हुए आकर हुजूर के तलवों को चिमट जाया करता था और ऐसे छू छू के जाया करता था। इसीलिए कहते ना, जब तुर्की वालों ने अंगूठी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरी थी, तुर्की वालों ने उसे निकाला था, आज वो अंगूठी म्यूजियम है, इसलिए हुजूर ने फरमाया अब मेरी उम्मत में फितनों के दरवाजे खुलेंगे जिस वक्त आपकी अंगूठी उस पानी में गिरी हुई थी, तो वहां से निकालकर आज वो मौजूद है। तो वो कुआं हुजूर को पहचानता था मगर अल्लाह माफ फरमाए, मुहम्मदी होकर आज मुहम्मदी नजर नहीं आ रहे। बताओ हमारे अंदर क्या चीज है, हमारी नमाजें हो, हमारी तिलावत हो, हमारा जिक्र हो, हमारे अखलाक हो, कौन से पहलू से हम नजर आएंगे। इसलिए मैंने कहा कितनी बड़ी अजमत, कितनी बड़ी शान, कितना बड़ा मुकाम, अल्लाहु अकबर, हम अंदाजा नहीं लगा सकते, अंदाजा नहीं लगा सकते कितनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अकदस, अल्लाहु अकबर। तो इसलिए अल्लाह वालों ने फरमाया अजमत आपने सुनी, तो अल्लाह वालों ने फरमाया सुन्नतों की अजमत पैदा कर लो, अल्लाह फराइज की तौफीक देंगे। इसलिए फराइज की तौफीक से क्या मुराद है,
फराइज की तौफीक से मुराद ये है अल्लाह सजदे की तौफीक दे दे, उसके फराइज पर अल्लाह अमल करा दे। और फरमाया आगे, जिसको फराइज की तौफीक मिल गई अल्लाह उसका ईमान पर खातिमा फरमाती। अल्लाहु अकबर। और फरमाया अगर इसके अंदर फरमाती मुस्तहब अमल की अजमत ना हो, मुस्तहब अमल की अजमत ना हो, आगे फरमाया कि अल्लाह ताला सुन्नतों से महरूम कर देते हैं, और जिसको सुन्नतों से अल्लाह महरूम कर दे अल्लाह उसे फराइज से महरूम कर देते हैं, और जो फराइज को हल्का समझे अल्लाह उसे ईमान से महरूम कर देते हैं। अल्लाह, इसलिए मैं आपसे ये बात अर्ज करने जा रहा हूँ कि भाई यहाँ आज हम जमा हुए हैं, मगर जमा होने से पहले हमारे अंदर ये पैदा होना चाहिए कि भाई हम किस तरीके से हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपनाएं, और आपकी ज़िंदगी पर हम अमल हो जाएं, और कल आखिरत के मैदान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से हौज़े कौसर का जाम नसीब हो जाए, हुजूर का सीने से सीना हमारा लग जावे, और कल आखिरत में हमारे लिए सिफारिश का जरिया बन जाए। अगर हम अल्लाह के नबी का दिल दुखा कर गए, क्या मिलेगा खबर से लेकर मैदान महशर तक? अरे दुनिया क्या मिलेगी, जाना सबको है, मगर जाने से पहले ये सारे मजमे से मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ, क्या लेके जाओगे हुजूर के सामने, कौन सी चीज लेके जाओगे? एक अल्लाह वाले फरमाया करते थे, एक देखो मैं आपसे सुना रहा हूँ, एक अल्लाह वाले जा रहे थे, हाथ में थैली पकड़े हुए थे, एक नौजवान आया थैली छिना के भागा, चोर था, दौड़ते दौड़ते गिरा, उसकी नांग की बीनाई चली गई, उसने कहा शायद वो अल्लाह वाले बद्दुआ कर दिए हैं, चलो जाकर उस अल्लाह वालों से माफी मांगकर उनका वो बैग वापस कर दे। वापस आया, कहा ये ले लो, फरमाते मैंने तुम्हारी चीज छिनाई, अल्लाह ने मेरी बीनाई निकाल ली, अल्लाह ने मेरी बीनाई छीन ली, आप मुझे माफ कर दो। उन्होंने कहा बेटा तू हाथ से छीना तब ही माफ कर दिया, जानता है मैंने क्यों माफ किया? कि तू हिसाब देने में लग जाएगा, मेरे नबी को जन्नत जाने में देर लग जाएगी। अल्लाह, जन्नत जाने में देर लगेगी। मैं आपसे यही बातें अर्ज कर रहा हूं, वो प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाकईतन अगर हमारी सच्ची मोहब्बत होती ना, तो हमारी जिंदगियों से सुन्नत ना जाती, हमारे घरों से सुन्नतों का जनाजा ना निकलता, हमारे बाजारों से सुन्नतों का जनाजा ना निकलता, अगर वाकईतन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होती। अल्लामा इकबाल साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह बड़ी अजीब बात बयान की है, इसे दिल पर लिख के जाओ ये सारे साथी, अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे, अल्लाह आपको भी अमल की तौफीक दे। फरमाया करते थे कि जाओ अपने घरों को सुन्नत वाला घर बनाओ, अपने घरों को हुजूर वाला घर बनाओ, अपने घरों के अंदर फरमाती सादगी वाले घर बनाओ। हजरत फरमाया करते थे, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाया करते थे, अपने बच्चों में हुजूर की मोहब्बत को पैदा करो, खुद हुजूर से मोहब्बत करो, अपने बच्चों से हुजूर की मोहब्बत को पैदा करो, और बालिग होने से पहले। देखिए यही आज सीरत के जलसे से मेरे आपसे यह पैगाम है, बस एक चीज लेके यहां से चले जाओ, यह जलसा कामयाब है, यह जलसा माशा अल्लाह कामयाब है, एक चीज लेके चले जाओ। अल्लामा इकबाल साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाया करते थे, अल्लाह अपने बच्चों को हुजूर की इतनी मोहब्बत सिखाओ, इतनी मोहब्बत सिखाओ, इतनी मोहब्बत सिखाओ। एक दो बच्चे आपस में गले मिल रहे थे, बड़े खुश हो रहे थे, किसी ने पूछा बेटा क्या बात है, क्या बड़े खुश हो रहे हो, क्या बात है? कहने लगे आज हुजूर के मेहमान हमारे घर आए हैं। पूछा भाई हुजूर के मेहमान कौन आए हैं आपके घर में, हुजूर का जमाना कहाँ और मेहमान कहाँ? वो बच्चे कहने लगे नहीं नहीं हमारे घर मेहमान आए हैं। खामोशी इख्तियार कर ली, खामोशी इख्तियार कर ली। पूछा सच सच बताओ क्या बात है, ये खुशी की क्या बात है बताओ? वो बच्चे कहने लगे आज हमारे घर में हुजूर के घर का फाखा आया है, हमारे घर में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भूख आई है। अपने बच्चों को मोहब्बत लाएं, पैदा करें। अल्लामा इकबाल साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने फरमाया अपने बच्चों को मोहब्बत पैदा करो, खुद मोहब्बत करो, अल्लाह के नबी से इतनी मोहब्बत करो, अपनी जान से, अपने माल से, अपनी औलाद से, अपनी हर चीज से ज्यादा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अपनी जिंदगी से ज्यादा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। आगे फरमाया बच्चों के या लड़का हो या लड़की हो, पहली बात
मोहब्बत, दूसरी बात समझाना चाह रहा हूँ। दूसरी बात ये है कि हमारे अपने बच्चों को, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, बालिग होने से पहले हुजूर की सारी सीरत सिखा दो। बालिग होने से पहले सारी सीरत, ताकि कभी हमारे बच्चे इर्तिदाद के दरवाजे पर ना खड़े, फाखा आ जाए हुजूर की जिंदगी को याद रखें, हालात आए तो हुजूर की जिंदगी को याद रखें, खुशियां आए तो हुजूर की खुशियों को याद रखें। अपने बच्चों को बालिग होने से पहले पूरी सीरत सिखाओ। आज अल्लाह माफ फरमाए, हमें खुद याद नहीं हम क्या सीरत सिखाएं। एक गैर मुस्लिम था, उसने कहा मुसलमान हुआ, गौर से सुने सारे, एक गैर मुस्लिम था मुसलमान हुआ, मुसलमान जैसे ही हुआ तो उसे पूछा तूने क्या देखा इस्लाम में जो तुझे पसंद आया और तू मुसलमान हुआ। उसने कहा बस एक हुजूर का वाकिया, मेरी जिंदगी बदल गई। एक जिंदगी का वाकिया मेरी जिंदगी बदल गई। पूछा क्या वाकिया तू वो जिंदगी का, फरमाते मैंने हुजूर पाक सल्लम के वाकिए को सुना। मैं गैर मुस्लिम था, मैं मुसलमान नहीं था, मैं ईमान नहीं लाया था, मगर एक वाकिया मेरे कान से गुजरा। पूछा क्या वाकिया, कहा एक आदमी ढूंढते हुए अपने बच्चे को मदीने में आया, हुजूर पाक सल्लम से दुआ की दरख्वास्त कराई, मेरा बच्चा गुम हो गया है, दुआ फरमाइए। मैं सारी रात तलाश कर रहा हूँ, दिन तलाश कर रहा हूँ, रात तलाश कर रहा हूँ, बच्चा नहीं मिल रहा है, और ये हुलिया है, ये रंग है, ये सारा चीज़ें उसने बयान फरमाई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा खड़े थे, एक सहाबी ने कहा ऐसे हुलिये का, ऐसे लिबास का बच्चा मदीने के कुछ बच्चों के साथ बाग में खजूरों के खेल रहा है। तो वो बाप दौड़ने लगा, वो यानी वो जगह पर जाने लगा, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया इधर आओ इधर आओ। कहने लगा क्या बात है या रसूलुल्लाह, कहा एक बात सुन के जाओ, जब जाओ वहां पर तो फरमाते हैं कि वहां बेटा करके ना पुकारना, हजरत अल्लाह के नबी मेरा बेटा है, मैं बेटा ना पुकारूं तो क्या है, और बड़ी मुद्दत के बाद मेरा बच्चा मुझे मिल रहा है और मैं अपने बेटे को बेटा ना कहूं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो बच्चों में यतीम बच्चे भी होंगे, तुम मोहब्बत से पुकारोगे बेटा करके, वो यतीम बच्चों को बाप याद आ जाएगा। अल्लाह, आज कितने हजारों पूरी सीरत की किताबें, 800-800 सफहात की, हजारों सफहात की किताबें आज कुतुब खानों में मौजूद हैं। हर एक मुसन्निफ ने हुजूर की सीरत पर किताबें लिखी हैं, इतनी किताबें, अल्लाहु अकबर। अगर दरियाओं में डाल दे पानी में, पानी सियाह हो जाएगा, मगर हमारी जिंदगियों में अमल नहीं है, हमारी जिंदगियों में अमल नहीं है। अल्लाहु अकबर। तो मैं ये बात अर्ज करने चल रहा हूँ, मुख्तसर बात आपके सामने अर्ज करता चलूँ। दूसरी बात हजरत ने यह बयान फरमाई, अपने बच्चों को सारी सीरत, सारी सीरत, सिर्फ एक महीना नहीं कि आपने जलसा कर लिया, आपने थोड़ी देर की बात सुन ली चले गए। नाराज ना हो जाओ मेरी बात से, मैं कोई आपकी तनखीदी बात नहीं अर्ज कर रहा हूँ, मैं एक पैगाम देना चाह रहा हूँ, एक दर्द सुनाना चाह रहा हूँ कि हम वो बनकर यहाँ से उठे कि जब यहाँ से निकले तो हमारी जिंदगियों को देखकर फरिश्ते फख्र महसूस करें। नबी के क्या सहाबा थे जिनके जनाजों को खंदा देने के लिए इंसान नहीं फरिश्ते आया करते थे, जिनकी नमाजें जनाजा पढ़ने के लिए कौन आया करते थे। अल्लाहु अकबर। हजरत जिब्राइल सा बड़ा कोई फरिश्ता जिनको अल्लाह ताला ने ऐसे बनाया कि 600 पर अल्लाह ने अता फरमाया हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो सलाम को। हर नबी के पास हजरत जिब्राइल आए, आदम अलैहि सलाम से लेकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, मगर जब जमीन पर आते तो दहियतुल कल्बी की शक्ल में आते। क्यों? मेरा दहिया अल्लाह के नबी की सुन्नतों पर अमल करता था, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक। हजरत दहियतुल कल्बी, ये एक अमल दिखा दो। कहा मेरे दहिया की शक्ल में जिब्राइल मोहम्मद रसूलुल्लाह से मिलना। फरिश्ते को अल्लाह ने वो सूरत दी जो सूरत दहियतुल कल्बी की थी। अल्लाह अकबर। मैं क्या आपको अंदर बयान करता चलूं। अल्लाह अकबर। इसीलिए हम अपने मुकाम को नहीं समझे, अजमत को नहीं समझे,
अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बनाया, ज़रा सुन ले इस बात को, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने बनाया, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बनाया तो शुक्रगुजारी पर, ऐसे ही हर नबी का एक अमल था। मैं इसलिए कह रहा हूँ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबी बनाया तो 30 दिन तक एतिकाफ़ में रहे, और कहते हैं रोज़ों से रहे, फिर 10 दिन एतिकाफ़ रहा, फिर 10 दिन रोज़ा रहे, 40 दिन का रोज़ा, फिर अल्लाह ने नबी बनाया, फिर अल्लाह ताला ने कलाम किया। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक दिन रोज़ा होता था, एक दिन जो है इफ्तार होता था, फरमाते 6 महीने रोज़े, ऐसे हर नबी। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने बनाया तो पूछा, फरमाते हज़रत जिब्राइल ने 2000 साल सजदा किया। कितने साल? 2000 साल सजदा किया। जब 2000 साल सजदा किया, सर उठाया, या अल्लाह मैंने हक अदा कर दिया, अल्लाह बड़े आसानी से अल्लाह फरमाएंगे, ऐ जिब्राइल मेरे नबी की एक आखिरी उम्मत होगी जिसकी फजर की 2 सुन्नत तेरे 2000 साल के सजदों से बड़ी होगी। अल्लाह क्या शान है इस उम्मत की, और मिली तो भी शान किससे मिली? अल्लाह अकबर। तो हजरत फरमाया करते थे अपने बच्चों को पूरी सीरत सिखाओ, हुजूर की विलादत से लेकर हुजूर की सारी जिंदगी सारे हमारे बच्चों को सिखाएं। तीसरी बात हजरत फरमाया करते थे, हमारे हर बच्चों को हुजूर का हुसन सिखाओ कि आपकी पेशानी कैसी थी, आपके बाल कैसे थे, आपके होंठ कैसे थे, आपकी नाक कैसी थी, आपकी गर्दन कैसी थी, आपका जो है ना सीना कैसा था, और आपकी पीठ कैसी थी, महर नबूवत कैसी थी, आपका चलना, ये सारी खूबसूरती को बयान करें। अल्लाह हुए, क्या खूबसूरती! अल्लाह अकबर। हज़रत हलीमा ने यूँ उठाया, हुजूर मुस्कुरा रहे थे, मैं समझाने के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ, हज़रत हलीमा ने यूँ उठाया गोद में, हुजूर मुस्कुरा रहे थे, हलीमा ने कहा इससे खूबसूरत मैंने नहीं देखा, मैंने दुनिया में इससे खूबसूरत नहीं देखा। और फरमाते हैं कि हज़रत आमीना ने कहा मेरा बच्चा दुनिया में आया है, इसकी माँ कहती है इससे ज़्यादा खूबसूरत मैंने नहीं देखा। अब्दुल मुत्तलिब कहने लगे हुजूर को उठा कर, इससे खूबसूरत मैंने मुल्क शाम, मुल्क यमन, मैं हर दिमश और बसरा, बगदाद, इराक, मैंने हर जगह सफ़र किए, ऐसा खूबसूरत बच्चा मैंने नहीं देखा। हज़रत जिब्राइल ने फरमाया मैं हर दुनिया में आदम अलैहि सलाम से लेकर हुजूर पाक सल्लम के आने तक ज़मीन पर आता रहा, इससे खूबसूरत बच्चा मैंने नहीं देखा। तो उसके बाद एक अल्लाह वाले यूँ फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि फरमाती दुनिया में इससे खूबसूरत बच्चा मैंने पैदा नहीं किया। अल्लाह कितनी बड़ी शान, कितना बड़ा मुकाम अल्लाह के नबी सरकार दो आलम से। तो खूबसूरती को तो बयान करो अपने बच्चों को। अल्लाह अकबर। हज़रत अनस क्या कहते थे? हज़रत अनस अल्लाह अकबर यूँ फरमाया करते थे कि 14वीं का चांद है, कहते ए 14वीं के चांद तुझ में दाग है मगर मेरे नबी के चेहरे में दाग नहीं है। अल्लाह इतना हुस्न अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो आज करना ये है कि बस इस सीरत के जलसे से यही पैगाम लेके चले जाएं कि भाई हम अपने बच्चों को हुजूर की सीरत सिखाएंगे, हमारे बच्चों को हुजूर का हुसन सिखाएंगे, मोहब्बत लाएंगे हुजूर की हमारे बच्चों में, हमारी बच्चियों में हुजूर की मोहब्बत लाएंगे, खुद भी हुजूर से इतनी मोहब्बत करेंगे। अरे मोहब्बत सहाबा नहीं, मोहब्बत जानवरों ने की। आज दिल पर हाथ रखकर आप अपने दिल से पूछ कर देखो वाकईतन हुजूर की मोहब्बत हमारे सीनों में कितनी है। अबू जहल ने कंकरियां उठाई हाथ में तो फरमाती है कि ऐ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बोलिए, ये कंकरियों को बोलिए कि ये कलमा पढ़े। हुजूर ने अभी कहा नहीं, हाथ में कंकरियां कलमा पड़ने लगी, अबू जहल ने जमीन पर फेंक दिया, तो जैसे ही जमीन पर पड़ी वहां भी उन्होंने वो गवाहियां, कंकरियों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही दी। वो अल्लाह वाले कहने लगे वो कंकरियां हुजूर से मोहब्बत करती थी, आज हम अपनी जिंदगियों को हुजूर वाली बनाने तैयार नहीं, हम तैयार नहीं। अल्लाह अकबर। मैं क्या आपको अंदर, एक दरख्त जमीन पे खड़ा था, फाड़ते हुए आया जमीन को,
शायद गालिबन अबू खतादा होंगे वो सफ़र में, या हज़रत अनस होंगे जहन में, वो दो सहाबा में से कोई एक सहाबी होंगे। ज़मीन को फाड़ते हुए वो दरख्त आया, हुजूर आराम फरमा रहे थे, वो सारा का सारा दरख्त जो है ना ऐसे आपके ऊपर साया किए हुए था। और फरमाती थोड़ी देर रुका, फिर वो दरख्त वापस चला गया। वो सहाबी कहने लगे, वो दरख्त इतनी दूर से आया और आपके सामने खड़ा हुआ, आप पर अपनी सारी ढालियाँ डाली और फिर वापस चला गया। हुजूर ने फरमाया, ये अल्लाह से दुआ कर रहा था कि मेरी एक मर्तबा जियारत हो जाए। एक दरख्त, कभी ये बैठने वाले सारे मजमे के अंदर ये बात ख्याल आई कि कभी मेरी रात में हुजूर की जियारत हो जाए। अल्लाह वाले तो ऐसे भी गुजरे हैं, इमाम मालिक, इनकी वफात तक हुजूर रोजाना ख्वाब में आया करते थे। दावा आसान है, दावा आसान है। आज हमारी हैसियत वो कंकड़ियों के बराबर में नहीं, कल आखिरत में वो कंकड़ियां खदर कर लो, खदर कर लो। हमें तो उस नबी की निस्बत मिली है, उस नबी के हम उम्मती हैं, बड़ी निस्बत अल्लाह ने हमें दी है, बगैर मांगे के अल्लाह ने दी है, बगैर किसी सवाल के अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी निस्बत दी है। हम खदर करना है, खदर करना है। अल्लाहु अकबर। मैं आपको अंदाजा नहीं, मैं आपको बताता चलूं, अल्लाहु अकबर। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऊँटनी थी, ऊँटनी जिस पर आप हमेशा सवार हुआ करते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बातें अर्ज करके अपनी बात ख़त्म कर देता हूँ, काफ़ी देर से आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ। दो बातें अर्ज करता हूँ ताकि कुछ बातें मैं मुझे भी असर कर जाए, मैं भी मोहताज हूँ, आप भी मोहताज हैं। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, अल्लाह आपको भी तौफीक दे, अल्लाह हमें जमा दे सुन्नतों पर। और जब मौत आए तो फरमाती हैं अल्लाह सुन्नतों के साथ। मैं कह रहा हूँ जब मरोगे ना, आशिक बन के मरोगे ना, लोग आपके जनाजों को देखते रह जाएंगे। फरमाते हैं, कहते हैं ऐसे यार दुनिया वाले देखे तो देखे, कल आखिरत में क्या इज्जत मिलेगी, क्या शान मिलेगी, क्या अजमत मिलेगी। हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत सुन्नत पर अमल करेगी ना, हुजूर की हदीस है, काना माइया फिल जन्ना, वो जन्नत में मेरे साथ होगा, जन्नत में मेरे साथ होगा। अल्लाह अकबर। हुजूर की ऊँटनी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी, अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की आपकी वफ़ात की खबर मिली, वो ऊँटनी गर्दन झुका दी। सहाबा को हुजूर की ऊँटनियों से भी मोहब्बत। गए, फरमाते खजूर लाए और कहते हैं बहुत सारी चीज़ें पेश की, खाया नहीं उसने। कहते हैं कि रोना शुरू किया उस ऊँटनी ने, वहाँ जो मीठी थी कीचड़ बन गया रोते रोते। और फरमाती थोड़ी देर के बाद ऐसा हुआ, मैं आपको क्या समझाऊँ। तीन दिन के गुजरने के बाद उसकी गर्दन ढलकी, सहाबा गए उठाए, वो उसका इंतकाल हो चुका था। वो अपनी आँखों से समझा रही थी कि जब मेरे नबी ना रहे तो मैं जी के क्या फ़ायदा। अल्लाह, अरे ऊंट ऊंट ऊंट, आपका खच्चर दौड़ते दौड़ते मदीने में एक कुएं में छलांग लगा के कूद गया, कहा मेरे नबी ना रहे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ैद आए, कान में आवाज पड़ी, अल्लाह ये आंख निकाल दे, रोशनी कर दे, बस इन आंखों को हुजूर को देखने के लिए रखूंगा। अल्लाहु अकबर। अंधे हो गए, मौत तक रोशनी नहीं आई उनके आंखों में, ये मोहब्बत। हजरत अबू बकर आए, हुजूर पाक सल्लम के चेहरे को उठाया, फिर उठाया, तीसरी दफा उठाया, मेरे जिगरी यार पिशानी पे बोसा दिया, पूछा बिलाल कहाँ है, जोहर का वक्त है, अजान देने के लिए कहो। बिलाल बैठे हुए वो सुतून के पास, जो सुतून अबू लुबाबा था, वहां बैठे हुए हैं। हुजरत अबू बकर गए, बिलाल छत पे खड़े हो जाओ अजान देने के लिए। कहने लगे अब मेरी ताकत नहीं रही, जब मैं अजान देता हुजूर मेरे सामने होते, आज मैं क्या अजान दूं। कहा बिलाल इतना बड़ा सदमा आया है, कयामत आ जाती बर्दाश्त कर लेते, हुजूर की जुदाई हमें बर्दाश्त नहीं है। अल्लाह अकबर। हजरत बिलाल से कहा बिलाल खड़े हो जाओ अजान देने के लिए। अबू बकर की बात सुनकर हजरत बिलाल खड़े हुए, 16 दफा गिरे हैं अजान देते हुए। बस मैं आपसे, काफ़ी वक्त हो गया है, अल्लाह ताला से बस दुआ करें, जितनी बातें अल्लाह ने निकाली हैं अल्लाह हमें अमल की तौफीक दे। जितना कहा गया सुना गया, अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अभी आप मुबल्लिग़ व दाई इस्लाम हज़रत मौलाना कलीमुल्लाह साहब